बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, खांसी बहरहाल एक ऐसा मर्ज है कि जो इंसान को शदीद किस्म की परेशानी में मुब्तला रखता है। गले में दर्द रहती है, बार बार खांसने से इंसान का मैदा, दिमाग, आंखें, कान और ये कंधों के पट्टे, गर्दन ये दर्द करने लगती है। बिलाखिर इसका इलाज बहुत ज्यादा जरूरी है। आज की वीडियो में आपको बताया जा रहा है कि आयुर्वेदा के जरिए से आप कुदरती तरीके पर घर में इस दवाई को बना के अपनी खांसी का मुस्तकिल इलाज कैसे करेंगे। बहुत आसान तरीका है और इंतहाई मुफीद है। इस वीडियो को आखिर तक देखें और इस नुस्खे पर अमल करें, इसे इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह ताला आपको सेहत और सलामती अता फरमाएगा। उससे पहले गुजारिश है कि आप अगर चैनल पे नए हैं या अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो दोनों सूरतों में इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल के आइकॉन को दबा दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन के बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको ये चैनल हर वो वीडियो आपके कैमरे, आपके मोबाइल पर शो करवाता रहे और आप इसे देखते रहें। आपको घर का एक डॉक्टर आपके मोबाइल पर मिल जाएगा जो आपको हर बीमारी का इलाज बताता रहेगा। हम हर रोज 5 वीडियोस बनाते हैं और हर हफ्ते 35 वीडियोस बनाते हैं। लिहाजा आप मिस ना करें और इसे सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा दें और ऑल नोटिफिकेशन के बटन को प्रेस कर दें। अब आते हैं नुस्खे की तरफ। नुस्खे में जो आपने चीजें लेनी है, इस आयुर्वेदिक दवाई का नाम है पथ्यादी वट्टी। पथ्यादी वट्टी, वट्टी संस्कृत में कहते हैं गोली को। एक गुटका होता है, संस्कृत में गुटका जरा बड़े साइज की गोली होती है और एक वट्टी होती है छोटे साइज की गोली जो तकरीबन चने के दाने से थोड़ी सी बड़ी होती है। लिहाजा इसमें जो चीजें इस्तेमाल होंगी वो जरा सुन लीजिए। पोस्त हरड़, सौंठ, नागर मोथा और 1 साल पुराना गुड़ जिसे कंद स्याह भी कहते हैं, जिसका रंग काफी गाढ़ा और काला हो चुका होता है, वो गुड़ आपने लेना है और हर एक आपने 1-1 तोला लेना है। आप 2-2 तोले ले सकते हैं, 3-3 तोले भी ले सकते हैं, लेकिन बराबर वजन आपने लेना है। इसको अच्छी तरह से पीस लें और इसको पीस के कूट के इसको अच्छी तरह से पाउडर इसका बना लें और चने के दाने से थोड़ी सी बड़ी यानी जंगली बेर के साइज की आप गोली बना लें इसकी और बना के आप इसे रख लें और इसको आप 1 गोली सुबह, 1 गोली दोपहर और 1 गोली शाम को इस्तेमाल करेंगे तो आपकी खांसी इंशाअल्लाह अज़ीज बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आपको उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजिए, थंब अप का बटन दबा दीजिए। अगली वीडियो तक इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।